औराई थाना के थोड़ा से दूर पर जो है नरथुआ गांव एक है, जो तालाब पर बसा था। वहाँ के जो तालाब के अतिक्रमण से बसे हुए थे उन लोग को हटाया जा रहा है। देख सकते हैं कि जो मकान बना हुआ था टूट रहा है। आप चारों तरफ देख सकते हैं, वीडियो में बने रहिए वीडियो में।